Hello everyone. So this is the first chapter of your second book, Politics in India Since Independence. And the name of the chapter is Challenges to Nation Building. Now in the new syllabus, nothing much has changed into the chapter. Only one new topic is added, and that is you have to study about the role of Sardar Patel in the integration of the princely states, in the integration of India. That was already there in the chapter, but now more detail is provided by CBSC. So let's begin the chapter. It is the first chapter of your Indian politics book, and you all will find it interesting, mainly for the reason that you have studied it before also, and you have so much heard about these things about Indian politics in the day-to-day life that you associate yourself more to it. So I hope that this book is going to be very interesting to you all. So let's begin. Now the book that begins from where India gains independence. Okay, so we have to study what all happened in the politics of India since its independence. Before that, how India gets independence, the entire freedom struggle, and the process of transfer of power, granting of independence to India, that all is a part of your history syllabus, and I hope most of you must be having history as a subject also if you're studying political science. So there you will study it in the, I think in the third book, in the last two chapters as is about this. So I will not go into the history much, history part much, mainly because then the discussion will become very long. Okay, so I will try to confine myself, but then there are references in between, and I would be going back on and off. Fine. So India gains independence after 200 years of British rule. Okay. Now, how it is said 200-year-old British rule? Because in 1757, Battle of Plassey, the British first got political control over India, or a part of India. So that is why if you count that way, it is 1947, around 200 years old of British rule. And the circumstances in which India was granted independence, was given independence, attained independence, was also very difficult circumstances. So we have to study in detail the entire context of that time in India. Okay, so at the midnight of 15th August 1947, India attained independence from the British rule, but the independence came at a great price, and that price was partition. So when independence came, there was an atmosphere in the country of total turmoil. Communal rights were going on in the country, in almost all the parts of the country, and very intense, very very ugly communal clashes happening in some parts of the country. So 14th, 15th August was the date that was decided, and on 14th, you all know that Pakistan celebrates its independence on 14th, and on 15th August, we celebrate our independence. So in the midnight of 14th, 15th August, a special session of the Constituent Assembly was called to celebrate this transfer of power, and there Jawaharlal Nehru gave his famous speech, The Trust of Destiny. The opening lines were something like, at the stroke of the midnight hour when the world sleeps, India awakes to freedom and destiny. These are the very famous lines of Jawaharlal Nehru. Now, the Constituent Assembly, why the Constituent Assembly? Because the Constituent Assembly, as you all have seen in class 11th, was inaugurated on 9th December 1946 under the Cabinet Mission Plan. So if I give you a brief detail of Cabinet Mission Plan, the Cabinet Mission Plan came to India in 1946 to decide the transfer of power.
ठीक है। अब इसकी ज़रूरत क्या थी? ज़रूरत ये थी कि अगर एक पावर छोड़ कर जा रही है, जैसे ब्रिटिश छोड़ के जा रहे थे, तो वो किसको पावर ट्रांसफ़र करके जाएंगे? किसी को तो करके जाएंगे ना, तो और कैसे करके जाएंगे? तो वो जो पावर का ट्रांसफ़र हाउ एंड टू होम, ये डिसाइड करने के लिए कैबिनेट मिशन भेजा था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1946 में। और एक कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में ये एक प्रोविजन था कि एक कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बनाई जाएगी जो कि कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगा। तो ये कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली इलेक्ट हुई थी प्रोविंशियल असेंबली से। ये सब आपके 11th क्लास के सिलेबस में है, फर्स्ट चैप्टर में। आई होप यू हैव डन इट, रेड इट। सो 9 दिसंबर 1946 को ये इनाग्रेट हुई थी, इसका फर्स्ट सेशन हुआ था। और ये माना गया था, और उसी कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में ये माना गया था कि जब तक ये कॉन्स्टिट्यूशन बन नहीं जाता, इम्प्लीमेंट नहीं होता, टिल देन दिस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वुड बी ट्रीटेड एज द लेजिस्लेचर ऑफ द कंट्री। ओके, तो इसीलिए ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई थी। और एट द टाइम ऑफ, और उसी कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में एक इंटरिम गवर्नमेंट भी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। इंटरिम गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट होती है जो कि काम देखती है फॉर द टाइम बींग। ओके, तो अगर दो प्राइम मिनिस्टर्स के बीच का जो लैग है, मान लीजिए इलेक्शन पीरियड है, उसके बीच में जो गवर्नमेंट काम कर रही है, उसको इंतरिम गवर्नमेंट कहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अभी कॉन्स्टिट्यूशन बना तो था नहीं। 15 अगस्त 1947, देयर वॉज नो कॉन्स्टिट्यूशन रेडी फॉर इंडिया। तो जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो कैसे चल रहा था? इट वॉज बींग डन बाई एन इंतरिम गवर्नमेंट दैट वॉज फॉर्म अंडर द कैबिनेट मिशन प्लान, ऑफ विच जवाहरलाल नेहरू वॉज द प्राइम मिनिस्टर। ओके, ये था। और जो जो नियम कानून, जो लॉ उस समय जिस एक्ट के अकॉर्डिंग वो चल रहा था, दैट वॉज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ऑफ 1935। ओके, तो इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जवाहरलाल नेहरू ने अपनी फेमस स्पीच दी, ट्विस्ट ऑफ डेस्टिनी स्पीच। अब जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, तो इंडिया गॉट इट्स इन इंडिपेंडेंस इन वेरी ग्रेव सिचुएशन। सबसे पहले इंडिपेंडेंस विथ पार्टीशन, ठीक है। सो द कंट्री वॉज डिवाइडेड, कम्युनल राइट्स वर गोइंग ऑन। सो द ग्रेव इज द थ्री चैलेंजेस दैट वर देयर इन फ्रंट ऑफ इंडिया, एंड इट कम्स एज अ सिक्स मार्कर। वॉट वर द थ्री चैलेंजेस फेसिंग इंडिया एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस, एंड दीज थ्री थिंग्स यू हैव टू एक्सप्लेन इन डिटेल। सो फर्स्ट चैलेंज इज ऑफ शेपिंग अ नेशन। शेपिंग अ नेशन आप सिंपली समझ लीजिए इंटेग्रेशन, जिसको आई एम गोइंग टू डिस्कस इन डिटेल, दैट इज गिवन इन डिटेल इन योर चैप्टर, अ पार्ट ऑफ योर चैप्टर। तो इंटेग्रेशन का मतलब ये हुआ कि जब ब्रिटिश इंडिया छोड़ कर गए, तो उस समय देयर वर सो मैनी प्रिंसली स्टेट्स इन इंडिया। ओके, सो दे गेव द पावर टू द प्रिंसली स्टेट, दैट द प्रिंसली स्टेट कैन ईदर ज्वाइन पाकिस्तान, दे कैन ज्वाइन इंडिया, और दे कैन रिमेन इंडिपेंडेंट। ओके, तो उन प्रिंसली स्टेट्स को यूनाइट करना विद इंडिया, नंबर वन। नंबर टू, देयर वर सो मेनी डाइवर्सिटीज इन द कंट्री एट द टाइम। ठीक है, आपको पता है कि जो पार्टीशन हुआ था वो रिलीजन के बेसिस पे हुआ था। ठीक, नाउ पाकिस्तान डिक्लेयर्ड इट सेल्फ टू बी एन इस्लामिक रिपब्लिक। उन्होंने अपने आप को एक मुस्लिम नेशन डिक्लेयर किया, बट इंडिया चूज टू बी सेक्युलर। नाउ देयर वर सो मेनी रिलीजियस डाइवर्सिटीज, कल्चरल डाइवर्सिटीज, और जो लैंड एरिया था वो भी काफ़ी बड़ा था। तो उन सबको एक साथ मिलाकर रखना, टू मेंटेन द यूनिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन इन सच एन एटमोसफियर वेयर कम्युनल राइट्स वर गोइंग ऑन, वॉज रियली अ वेरी बिग चैलेंज इन फ्रंट ऑफ द नेशन। ओके, सो द फर्स्ट चैलेंज वॉज शेपिंग अ नेशन। अपनी बाउंड्रीज आप शेप करिए पहले, कि आपका जो एक्सटेंट है वो कहाँ तक है। वॉज शेपिंग अ नेशन, वॉज इंटेग्रिटी एंड यूनिटी ऑफ द नेशन। द सेकेंड चैलेंज वॉज टू इस्टेब्लिश डेमोक्रेसी। ओके, अब उस समय के इंडिया में बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स थे, कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ ओपिनियन, कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ आइडियोलॉजीज, बट देयर वर सम कंसेंसस ऑल्सो। और ये कंसेंसस दो चीज़ों पे एकदम फॉर्म था। नंबर वन वॉज डेमोक्रेसी, दैट इंडिया विल बी अ डेमोक्रेटिक कंट्री, द गवर्नमेंट विल बी इलेक्टेड बाई पीपल,
सो डेमोक्रेसी एंड जो नंबर दो कंसेंसस था, जो सेकंड नंबर का कंसेंसस था दैट द गवर्नमेंट विल वर्क इन द इंटरेस्ट ऑफ ऑल स्पेशली इन द इंटरेस्ट ऑफ द पुअर एंड डिसएडवांटेज. ओके सो दैट एवरीबडी विल बी इक्वल. द गवर्नमेंट विल वर्क कीप इन माइंड द वेलफेयर ऑफ एवरी वन लिविंग इन द कंट्री एंड इट विल स्पेशली लुक आफ्टर द वेलफेयर ऑफ द पुअर एंड द डिप्राइव्ड सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन. ठीक है, तो ये जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल था इसको इस्टेब्लिश करना था, और इसको इस्टेब्लिश करने के लिए बहुत ज़रूरी था कि देर शुड बी अ गवर्नमेंट दैट इज इलेक्टेड बाई द पीपल, elected on the basis of universal adult franchise. You all know what is universal adult franchise, that everybody above a certain age has got the right to vote. ठीक है, so holding the elections with so much varieties, with so much variations in the country, with so much communal turmoil, with so much distrust. Okay, so holding the elections, getting the government elected. ठीक है, विच वॉज द कमिटमेंट ऑफ द नेशन मेकर्स कि हम एक डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करेंगे विद अ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. नाउ द थर्ड चैलेंज वॉज टू इंश्योर द डेवलपमेंट एंड वेलबींग ऑफ ऑल द सेक्शंस ऑफ द पॉपुलेशन. 200 ईयर्स ऑफ फॉरेन रूल्स एंड इंडिया वॉज ड्रेन्ड फिनेंशियली थ्रू आउट दिस फॉरेन रूल. No sector of the economy we could say that it was strong or it was standing on its own. Sari industries, cottage industry, village economy, जो total country का economy था उसको British ने अपने interest के लिए use किया. तो जब British India को छोड़ कर गए तो एक बहुत ही बैकवर्ड कंट्री की तरह से उसको छोड़ कर गए, और उसके ऊपर से वो हमको एक तोहफा दे के गए पार्टीशन का. तो वॉट एवर रिसोर्सेज दैट इंडिया हैड वॉज ऑल्सो गेटिंग डिवाइडेड. ओके, तो इस सिचुएशन में यू हैव टू स्टार्ट द टास्क ऑफ डेवलपमेंट. यू हैव टू इंश्योर द वेलबींग ऑफ ऑल द पीपल इन द कंट्री. That was a very big challenge in front of India at that time. So these were the three challenges, okay, that India faced at that time. अब जब भी हम लोग एग्जाम में देखते हैं बच्चों ये क्वेश्चन आता है, इट्स अ वेरी इजी क्वेश्चन, और बच्चे कोई भी थ्री चैलेंज लिख देते हैं, कहने को उस पर आपको मार्क्स जो भी आप लिखेंगे एज अपनी समझ से उस पर मार्क्स मिल जाना चाहिए. बट आई एम टेलिंग यू द एग्जामिनर्स लुक फॉर दीज पॉइंट्स. Okay, so write these three points and explain it. That's it, what is required. Okay, now we move next, partition, displacement and rehabilitation. तो जो partition हुआ country का वो हुआ, देखिए जो India को independence मिली है उसमें तीन जो चीज़ें हैं, acts हैं, वो बहुत important हैं. तो आप वैसे ये history में पढ़ेंगे, अब इसकी डिटेल में मैं यहाँ नहीं पढ़ा सकती बिकॉज इट इज़ वेरी, इट विल बी वेरी मच. सो कैबिनेट मिशन प्लान ये आपको पढ़ना चाहिए, उसके बाद पढ़ना चाहिए आपको माउंटबेटन प्लान. ओके, और उसके बाद आता है जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट. ओके, ये तीन चीज हैं. ठीक है, कैबिनेट मिशन मैंने आपको बता दिया थोड़ा. अब कैबिनेट मिशन प्लान वो इट वाज नॉट वेरी मच सक्सेसफुल. सो माउंट बैटन केम टू इंडिया इन 1947 एंड देन ही पुट फोर्थ हिज प्लान, और उन्होंने इस पर कहा कि इस पर आपको सारी जो पार्टीज थी, कांग्रेस स्पेशली, कांग्रेस और मुस्लिम लीग, उनको अग्री करने को बोला उस प्लान के लिए. तो इस प्लान में जैसे कैबिनेट मिशन प्लान ने पार्टीशन को रिजेक्ट कर दिया था, मतलब उसमें पार्टीशन की बात नहीं थी, उन्होंने उसको एक तरह से अकोमोडेट करने का एक प्लान बनाया था, बट वो प्लान यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं हुआ सारी पार्टीज से. सो द कैबिनेट मिशन प्लान कुड नॉट सक्सीड. ओके, देन माउंट बैटन गेव हिज प्लान एंड दैट प्लान वॉज द प्लान ऑफ पार्टीशन. माउंट बैटन ने कहा दैट द country would be partitioned on religious basis, so the Muslims majority areas will go to Pakistan and the other areas will remain to India and the princely states would become free.
okay, so free means that they will be free to join either India or Pakistan or remain independent as they want. So ये माउंट ब्लैटन प्लान था, और इसी माउंट ब्लैटन प्लान को जो फॉर्मली रेटिफाइड किया था ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, वो था इन द फॉर्म ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947, एंड द फ्रीडम वॉज ग्रांटेड टू इंडिया अंडर दिस एक्ट, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947. सो दिस एक्ट वॉज पास्ड इन द ब्रिटिश पार्लियामेंट इन जुलाई 1947, एंड इट वॉज गिवन इन दैट प्लान. द डेट जो एक्ट में दी थी इंडिपेंडेंस की, वो थी 14th अगस्त 1947. ओके, तो 14th अगस्त 1947 को दो नेशंस बने, टू डोमिनियंस ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान वर क्रिएटेड, डिवाइडिंग द ब्रिटिश टेरिटरीज ऑन द बेसिस ऑफ टू नेशन थ्योरी. नाउ व्हाट वाज दिस टू नेशन थ्योरी? द टू नेशन थ्योरी वाज एडवांस्ड बाय द मुस्लिम लीग. अब इसमें कई बार ये कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये जिन्ना ने प्रोपाउंड की थी. नो, द टू नेशन थ्योरी वॉज नॉट प्रोपाउंडेड बाय जिन्ना. इट वॉज propounded by some people, say it was propounded by Sir Syed Ahmed Khan, and some people say other name, but it was not propounded by Jinnah. But Jinnah used this two nation theory to further the demand for the partition of the country. ठीक है, अब थोड़ा सा जिन्ना के बारे में अगर पढ़िए तो बहुत इंटरेस्टिंग बातें आप लोगों को पता लगेंगी. जिन्ना वॉज जिन्ना ज्वाइंट कांग्रेस इन 1906, तो वो पहले कांग्रेसी थे. ठीक है, मुस्लिम लीग उन्होंने ज्वाइन की है 1913 में, एंड देन ही मेड एफर्ट्स टू मेक अ कॉम्प्रोमाइज बिटवीन कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग. तो जो कॉम्प्रोमाइज था उसकी वजह से 1916 में एक जॉइंट सेशन होता है कांग्रेस और मुस्लिम लीग का, और 1920 में जिन्ना ने कांग्रेस छोड़ी थी. तो फ्रॉम 1913 टू 1920 जिन्ना वॉज द मेंबर ऑफ बोथ कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग, एंड दैट वॉज द रीजन दैट ही न्यू कांग्रेस वेरी वेल, ही न्यू हिज ओपोनेंट्स वेरी वेल. सो ये थोड़ा सा ऐसे ही मैंने बता दिया. तो टू नेशन थ्योरी जो है ये मुस्लिम लीग ने यूज की इस थ्योरी को, और इसके अकॉर्डिंग उन्होंने कहा कि इंडिया कंसिस्टेड ऑफ नॉट वन बट टू नेशंस. अब अगर आप लोगों ने थ्योरी वाली बुक में नेशन की डेफिनेशन अच्छे से पढ़ी है, दैट नेशन इज एन इमेजिन कम्युनिटी. ओके, इट्स नॉट अ टेरिटोरियल एंटिटी, इट्स एन इमेजिन कम्युनिटी. तो यही यहाँ पे कहा गया कि हिंदू और मुस्लिम जो है वो दो नेशन हैं, उनके दो डिफरेंट कल्चर हैं, दो डिफरेंट आइडियोलॉजीज में वो बिलीव करते हैं, दो डिफरेंट वे ऑफ लाइफ है. ओके, ये साथ नहीं रह सकते, तो इनके लिए दो डिफरेंट कंट्रीज, दो डिफरेंट स्टेट्स होने चाहिए. दिस इज द टू नेशन थ्योरी, दैट हिंदू एंड मुस्लिम्स आर टू नेशंस, एंड देयरफॉर देयर शुड बी टू स्टेट्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू दीज टू नेशंस. दे कैनॉट रिमेन टूगेदर, एंड दैट वॉज द रीजन वाई मुस्लिम लीग सेड, द मुस्लिम लीग यूज दिस थ्योरी टू फर्दर द डिमांड फॉर द पार्टीशन ऑफ द कंट्री एंड टू गेट द स्टेट एंड टू क्रिएट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान. नाउ कांग्रेस डिडंट अग्री टू दिस डिमांड. कांग्रेस का ये मानना कभी भी नहीं था, गांधी जी इसके सख्त खिलाफ थे, उन्हें इस तरह की आज़ादी एकदम भी नहीं चाहती थी, बट कांग्रेस को अग्री होना पड़ा. और जब कांग्रेस को अग्री होना पड़ा उसके बहुत से रीजंस थे, एंड रीजन यू विल कम टू नो इफ यू स्टडी द पॉलिटिक्स ऑफ 1940s, विच इज़ अ पार्ट ऑफ योर हिस्ट्री सिलेबस. एक्चुअली आई वॉज डीलिंग दिस फॉर दिस रीजन ओनली, सो दैट यू गेट, आप वहाँ पर उसको पढ़ लें और उसके बाद फिर इसको पढ़ें तो बहुत आसान हो जाएगा. तो जो 40s में जो कॉम्प्रोमाइज था बिटवीन कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग, जो कॉम्प्रोमाइज कराने की कोशिशें हो रही थी वो टोटली फेल हो गई. ओके, और कोई भी कॉम्प्रोमाइज दिखता हुआ नज़र नहीं आ रहा था, जो डिवाइड था वो बढ़ता जा रहा था. और जब कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में इलेक्शंस हुए और उन इलेक्शंस को बायकॉट किया मुस्लिम लीग ने, उसके बाद फिर व्हेन द मिनिस्ट्री वाज फॉर्म्ड एंड देन मुस्लिम लीग डिक्लेयर द डायरेक्ट एक्शन डे, वहाँ से कम्युनल राइट्स बहुत बढ़ गए.
and the communal riots were going on in the country, in which around 4,000 to 5,000 people had already lost their lives. सो कांग्रेस अब जो लीडर्स थे कांग्रेस कांग्रेस के, उनको ये लगने लगा कि अगर हम इनकी बात मान जाएं तो शायद ये कम्युनल राइट्स बंद हो जाएं. और ये सारी जो एटमॉस्फेयर था, जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक था, जो जिन्ना की जो जिद थी, जो पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस थे उस टाइम कंट्री में, जो कम्युनल राइट्स का माहौल था, उन सब के चलते सब ने माउंटबेटन प्लान को एक्सेप्ट कर लिया. और फिर हुआ वो जो कोई नहीं चाहता था कुछ लोगों के अलावा, दैट वॉज द पार्टीशन ऑफ द कंट्री. नाउ इफ यू हैव इफ़ यू आर रीडिंग दिस बुक एंड यू आर रीडिंग दिस चैप्टर, इट वुड बी राइट दैट आई सजेस्ट यू अ फ्यू मूवीज दैट यू शुड वॉच इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट वेरी वेल. तो इसमें सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी है, वैसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप लोग ने अभी तक नहीं देखी है तो ये मूवी ज़रूर देखिए, गांधी. और गांधी कौन सी? रिचर्ड एटनबरो वाली गांधी, जो पुरानी वाली गांधी है, ये मूवी ज़रूर देखिए. इसके अलावा एक अभी नई ही आई थी मूवी सरदार करके, जिसमें परेश रावल ने रोल प्ले किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल का, इस मूवी को देखिए. अपार्ट फ्रॉम दैट देर आर अ फ्यू सीरियल्स, वेरी नाइस सीरियल्स. एक मूवी आपके बुक में भी मेंशन है, दैट इज़ गरम हवा, वो भी देख सकते हैं आप. और एक सीरियल आया करता था, हम लोगों ने अपने बचपन में तो देखा है, अभी मुझे नहीं पता कि वो अवेलेबल है कि नहीं. तमस करके एक सीरियल आया था, विच वॉज बेस्ड ऑन द नावल ऑफ भीष्म साहनी. भीष्म साहनी की एक बुक है, एक नावल है, जिसका नाम भी तमस ही है, और इसी नाम से ये सीरियल आया था. अ विविड डिटेल अबाउट द पार्टीशन, कि कंट्री का जो पार्टीशन था इंडिया का, उसका बहुत ही हार्ट रेंडरिंग जो नरेशन है, जो डिटेल है, वो इस तमस सीरियल में था. इसमें बहुत बड़े बड़े एक्टर्स ने काम किया था इस सीरियल में, और बहुत ही चर्चित और सुपरहिट सीरियल. इसको देखिएगा तो समझ में आएगा आपको ये. और इसके बाद आपने एक शायद ये तो सुना ही होगा, ट्रेन टू पाकिस्तान ऑफ खुशवंत सिंह. ये एक मूवी भी बन चुकी है इस पे, और ये नॉवल तो है ही, इसको आप लोगों को पढ़ना चाहिए ज़रूर. ओके, सो ये है कि ये फिर इस तरह से पार्टीशन हो गया कंट्री का. अब इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करूँगी, और नेक्स्ट वीडियो में आई विल डिस्कस दी प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू द प्लान ऑफ पार्टीशन एंड द प्रोसेस ऑफ पार्टीशन, द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ पार्टीशन. तो पार्टीशन प्लान में कमियां क्या थी, और उसका प्रोसेस कैसे पार्टीशन हुआ, कैसे उस सब के कुछ इवेंट्स, और उसके बाद फिर कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, सो दैट आई विल बी डिस्कसिंग. इन द मीन टाइम चलिए, ये इस समय थोड़ा सा आप लोग ब्रेक लीजिए और ये मूवीज़ देखिए, गांधी देखिए, सरदार देखिए, और तमस देखिए. अगर आपको कहीं मिल जाए तो तमस ज़रूर देखिए. ओके, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग इट, एंड प्लीज़ सी द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर ऑल्सो, and give me your feedback. So thank you, stay fit, stay fine, bye bye.